दोस्तों हमारे देश भारत में तो जनसंख्या विस्फोट एक बड़ी समस्या बन गई है और यहाँ जानवरों का तो पूछो ही मत, क्योंकि उनकी जगह इंसान जो लेते जा रहे हैं। पर हैरानी की बात यह है कि फ्रांस की राजधानी पेरिस में जितने व्यक्ति हैं उससे कहीं ज्यादा हैं वहाँ के कुत्ते। और न्यूजीलैंड एक अकेला देश है जहाँ लोगों की जनसंख्या से ज्यादा भेड़ों की जनसंख्या है। यहाँ प्रति व्यक्ति के हिसाब से 6 भेड़ पाए जाते हैं। ओ माई गॉड, क्या आपको जानकारी पता थी? हमें ज़रूर बताएं। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड गुड बाय।